अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक दोस्तों, ये हमारी सप्लाई है, ठीक है। इसमें ज़्यादातर जो फॉल्ट आता है, ठीक है, देखने को, ये हमारा जो एसी है ना, ठीक है, ये वाला, ठीक है, ये स्विचिंग एसी होता है। तो ज़्यादातर हमारा यही ख़राब हो जाता है। कभी कभार ऐसा होता है, ये सब कुछ हमारी ठीक होती है, एफडी भी ठीक होता है, हमारी जो रेजिस्टेंस हैं सब कुछ मतलब ठीक होता है, ठीक है। ये हमारा जो डीसी कैपेसिटर है ना, इसके ऊपर भी वोल्ट बनते हैं, फिर भी हमारी सप्लाई नहीं ऑन हो रही। तो ये जो हमारा कैपेसिटर है ना, ठीक है, 50 वोल्ट, ठीक है, 10 यूएफ में, इस पे अगर आप वोल्ट चेक करें तो वोल्ट, अगर यहाँ पे वोल्ट आपके बन रहे हैं ना, ठीक है, 15-14 वोल्ट, तो फिर ये आपका ऐसे ठीक होता है। अगर आप मार्केट में जाएंगे ना, तो ये आपको ऐसी नहीं मिलेगा। तो इसको फिर आप कैसे ठीक कर सकते हैं? या तो आपके पास इस टाइप की कोई सप्लाई हो चालू, ठीक है, फिर भी ये तो चालू है, फिर आप इसमें से ऐसे कैसे निकाल सकते हैं? तो इसका एक ऐसी होता है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला, ठीक है। इसका आप नंबर, ठीक है, नोट कर लीजिए, 5L0, ठीक है, 380, ठीक है, आखिर में आ रहा है, ठीक है। अगर इसकी आप पिनें चेक करें, ठीक है, इसकी पिनें आ रही है 4, क्योंकि इसकी पिनें आ रही हैं 3, ठीक है। ये एफडी, इसमें एफडी भी होता है, इसमें जो स्विचिंग वाला जो ये जो एसी है ना, ठीक है, ये भी होता है। तो इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, आपको बताऊंगा। आप अगर ये आप इसको, ठीक है, उतार देंगे ना, ठीक है, आपने इसको भी उतारना होता है, इसको भी, फिर इसके कनेक्शन करने होते हैं, बहुत ही सिंपल है। इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द इंशाल्लाह समझाऊंगा।